अब नहीं जाना ही नदी का मुंडा का ही नदी। तो कल छुट्टी कर दो उसमें। ये मैंने अभी सभी डिप्टी कमिश्नरों से बात की और पता चला कि बारिश बहुत तेज़ हो रही है और मुझे लगता है कि कल भी बारिश की बहुत तेज़ संभावना है। तो हमने आज निर्णय किया है कि हिमाचल प्रदेश के जितने भी स्कूल कॉलेजेस हैं उनको तुरंत प्रभाव से बंद किया जाता है। एक दिन के लिए, आज के दिन के लिए बंद किया जाता है, ताकि बारिश में जो रास्ते अवरुद्ध हुए तो सड़कों में के किनारे कई पत्थर गिर रहे हैं और इसलिए उनको कल की छुट्टी कर दी गई। मेरी चीफ सेक्रेटरी साहब से भी बात हुई है और सभी डिप्टी कमिश्नरों से भी बात हुई है, हमारे म्यूनसिपल सेक्रेटरी से भी बात हुई है। तो सब लोग लगे हैं और रास्ते खुलवाने की कोशिश कर रहे हैं। प्रयास ये है कि कोई भी मार्ग अवरोध के कारण सड़क में ना रहना पड़े, इस दृष्टिकोण से काम कर रहे हैं।